हेलो एवरीवन, दिस इज जगन्नाथ विश्वास एंड आप सब लोग देख रहे हो आपके अपने यूट्यूब चैनल फिश लवर जसबीर। वीडियो स्टार्ट करने के पहले आप लोग देख सकते हो एक भाई का कमेंट। ठीक है, भाई का नाम है सतीश। ठीक है, भाई ने बोला है डेली वीडियो अपलोड करने के लिए, लेकिन मैं क्या करूं, मैं डेली वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ क्योंकि मैं एक स्टूडेंट हूँ। मैं क्या क्या बोलूँ, मैं स्टडी के मतलब अंदर अंदर ही एक काम करता हूँ। हाँ, घर से बहुत डांट पड़ता है। ठीक है, मेरे को क्या बोलूँ, इतना उल्टा सीधा बोलते हैं। हाँ, मैं ये सब काम कितना दिन कर पाऊँगा मैं बोल नहीं सकता हूँ, लेकिन मैं यूट्यूब को नहीं छोड़ूंगा। मैं यूट्यूब में मेरा पास जो भी रहेगा मैं उसको दिखाऊंगा, उसको दिखाकर आपको वीडियो बनाकर दिखाऊंगा, आपको नॉलेज देने की कोशिश करूंगा मैं जितना भी मेरे को नॉलेज है। ठीक है, मैं आप सब लोग को बोल रहा हूँ, आप सब लोग प्लीज़ इस चैनल के साथ बने रहना। हाँ, ऐसे नहीं भाई वीडियो अपलोड कर नहीं पा रहा है इसीलिए भाई को अनसब्सक्राइब कर दो, ऐसे मत करना। ठीक है, प्लीज़ प्लीज़ आप सब लोग सब्सक्राइब करके रखना। मैं डेली वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूँगा, अगर नहीं कर पाता हूँ ठीक है, सो आप सब लोग प्लीज़ थोड़ा सा वेट करना, मैं ज़रूर वीडियो अपलोड कर दूँगा। ठीक है, आप सब लोगों के लिए। ठीक है, आज का वीडियो जो है, आज मैं क्या करूँगा, आज मैं मेरा फार्म का अपडेट मैं दूंगा। ठीक है, आप सब लोग देख सकते हो ये है नियॉन गप्पी, बहुत ही सुंदर क्वालिटी है इस नियॉन गप्पी का। ठीक है, उसके बाद में और ये जो नियॉन गप्पी है, मैं ये मेल नियॉन गप्पी आप सब लोगों को दिखाया। अभी क्या करेंगे, अभी आप सब लोगों को जो है फीमेल नियॉन गप्पी दिखाएंगे। ठीक है, आप सब लोग देखते रहो ये वीडियो, एकदम स्किप मत करो, पूरा वीडियो देखो, बहुत ही अच्छा लगेगा। ठीक है, देवियर सजनों, आप सब लोग देख सकते हो ये है फीमेल नियॉन गप्पी। ठीक है, हाँ, फीमेल जो है थोड़ा सा मतलब क्या बोलूँ, मेल जैसे उतना अट्रैक्टिव नहीं होता है, लेकिन फीमेल जो है बहुत ही मेरे को सुंदर लगता है, बहुत ही सुंदर है। मेल फीमेल दोनों ही सुंदर है। तो वो तो हो गया मेरा नियॉन गप्पी का टैंक, बहुत बड़ा टैंक है। हाँ, उसमें बहुत सारे बेबीज भी दिया है, वो भी अपडेट देंगे। और ये जो टैंक है, इस टैंक में मैं क्या रखूँगा, इस टैंक में रखूँगा विडो फिश का बेबीज। ठीक है, और दूसरा टैंक आप लोग देख सकते हो, ये टैंक पे है कुछ बेलून मॉली, इसका ट्रीटमेंट चल रहा है ये सारे फिश का। ठीक है, ये सारे फिश को क्या हुआ है, कॉटन वाइट स्पॉट जिसको बोलते हैं, हाँ, कॉटन जैसे उसके फेस में लग जाता है, वैसे जो डिजीज़ होता है वो डिजीज़ हुआ है। मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ, बहुत ही ईजी ट्रीटमेंट है। कैसे मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ, सारे के सारे चीज़ मैं आप सबको बोलूँगा। ऐसे प्रॉब्लम आप सबको हो सकता है, आप सब लोग ज़रूर उस वीडियो देखना कैसे ट्रीटमेंट करते हैं। ठीक है, आप सब लोग ये देख सकते हो, ये टैंक में क्या है, ये टैंक में विडो फिश है। हाँ, जो विडो फिश में क्या करूँगा, वो जो आप लोग टैंक देखा, हाँ, वो जो बेलून मॉली का ट्रीटमेंट चल रहा है उसके नीचे जो टैंक है, उस टैंक में ये सब विडो फिश को रखूँगा, उसका भी अपडेट मैं देने की कोशिश करूँगा आप सबको, सब लोगों के लिए। ठीक है, आप सब लोग देख सकते हो कितना सुंदर विडो फिश का बेबीज है। हाँ, इसका शेप जो है आ गई है, विडो फिश का जो प्रॉपर शेप होता है वो ये बेबीज का आ गई है। ठीक है, इसका अपडेट बहुत जल्दी मिलेगा आप सब लोगों के लिए। सिर्फ आप सब लोग क्या करो, इस चैनल के साथ बने रहो। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, हाँ, इतना ही काम करना है। आप सब लोग देख सकते हो, ये है मेरा चौथा टैंक। ठीक है, इस टैंक में क्या है, इस टैंक में है बहुत सारे बेलून मॉली का बेबीज और कुछ एडल्ट बेलून वाली। ठीक है, और बहुत सारे बेलून वाली क्या क्या, ये जो टैंक है, इस टैंक के साइड का जो टैंक है, उस टैंक में मैं बहुत सारे जो बेलून मॉली है, मेरा कलेक्शन बेलून मॉली का, उस वो सब बेलून मॉली को वहाँ पर रखा है। ठीक है, वो सब दिखाएंगे, लेकिन देखने के लिए पूरा वीडियो को देखना पड़ेगा। ठीक है, अभी क्या करूँगा, अभी जो है मैं बेलून मॉली को पकड़ूंगा, पकड़ के आप सब लोगों को दिखाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, आप सब लोग पूरा वीडियो देखते रहो। ठीक है, ये देख सकते हो, ये है बेलून मॉली। ठीक है, यहाँ पर एडल्ट बेलून मॉली भी है, यहाँ पर जो है बेबीज बेलून मॉली भी है। ठीक है, यहाँ पर ब्लैक कलर का बेलून मॉली है। हाँ, बहुत ही सुंदर क्वालिटी है ब्लैक बेलून मॉली का, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन क्या बोलूँ, हाँ, क्या करूँ, एक हाथ से कैमरा पकड़ता हूँ और एक हाथ से ये वीडियो शूट करना पड़ता है, इसीलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, लेकिन क्या बोलूँ। हाँ, आप लोग प्लीज़ कंटिन्यू करो, वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा। ठीक है, इसके बाद मैं मेरा दूसरा टैंक दिखाऊंगा। ठीक है, दूसरा टैंक दिखाने के पहले मैं थोड़ा सा आप सब लोगों को इस टैंक में जो बेलून मॉली है वो सारे बेलून मॉली को दिखाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, आप सब लोगों को, आप सब लोग देख सकते हो कितना सुंदर क्वालिटी है इस बेलून मॉली का। ठीक है, देवियर सजनों, अभी जो है दिल थाम के बैठी है, क्योंकि मैं दिखाऊंगा आप सब लोगों को क्या बहुत ही खूबसूरत सा बेलून मॉली, मेरा बेलून मॉली का कलेक्शन। मैं क्या बोलूँ, मैं इतना सुंदर लगता है मेरे को बेलून मॉली। हाँ, क्या बोलूँ, ये फिश ही मेरे को रखना है और कोई फिश नहीं जिसको बोलते हैं। ठीक है, और कुछ भी बोलने का नहीं है, मेरे को इतना सुंदर लगता है बेलून मॉली। ठीक है, क्योंकि ये बेलून मॉली को मैं एक साल से ये बेलून मॉली को लेकर काम कर रहा हूँ। ठीक है, मेरे को हर एक
नॉलेज है, अब ये बोल सकते हो, ठीक है। बेलून वाली कैसे ब्रीड करते हैं, बेलून वाली का बेबीज कैसे मिलते हैं, हर एक चीज़ ये चैनल पे, ये जो चैनल आप लोग देख रहे हो चैनल पे वीडियो, यही चैनल पे आप लोगों को हर एक चीज़ मिल जाएगा। प्लीज़ आप सब लोग विजिट करो चैनल को, ठीक है। पूरा चैनल देखो, बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। सो आप सब लोग देख सकते हो, ये है मेरा बहुत ही सुंदर, बहुत ही हाई क्वालिटी जिसको बोलते हैं बेलून मॉली, ठीक है। मैं हाथ में पकड़ के दिखाता हूँ, हाँ, लेकिन और एक बार बोल देता हूँ, मैं एक हाथ से कैमरा करता हूँ और एक हाथ से वीडियो, मतलब क्या बोलूँ, एक हाथ से ये फिश को पकड़ता हूँ, इसीलिए प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन आप सब लोग देखते रहो, ठीक है। सो इतना सुंदर क्वालिटी है, आप सब लोग देख सकते हो। हाँ, ये है सारे के सारे जो है ब्लैक बेलून मॉली है। ब्लैक बेलून मॉली बहुत ही सुंदर, मतलब क्या बोलूँ, बहुत ही सुंदर इसका जो शेप है और इसका जो मतलब जो बेली होता है, ये बहुत ही एकदम राउंड, मतलब एकदम जो होता है, हाँ, वो एकदम परफेक्ट शेप है, ठीक है। बेलून वाली का जो शेप होता है, हाँ, बेली का सेम एकदम परफेक्ट शेप बेलून वाली है, ठीक है। आप सब लोगों को अगर बेलून वाली चाहिए तो आप सब लोग ज़रूर मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ऑलरेडी एक सब्सक्राइबर भाई ने जो है मेरे को कांटेक्ट कर रखा है, बहुत दिन से बोल रहा था भाई बेलून वाली लेगा मेरे से, तो बहुत जल्दी आएगा। सो अगर आती है तो मैं आप सब लोगों को ज़रूर एक छोटा सा ब्लॉग करके दिखाऊंगा, क्योंकि फर्स्ट वही है जो मेरा यूट्यूब चैनल को देखकर मेरे से फ़िश लेने के लिए आ रही है, ठीक है। सो ये बहुत ही एक सक्सेसफुल मेरे लिए, ठीक है। मैं आज तक इतना सक्सेस नहीं मिला है, ठीक है। यूट्यूब चैनल से कोई कस्टमर आएगा मेरे पास और आके मेरे से फ़िश लेगा, ठीक है, जो भी है। सो उसके बाद आप सब लोग देख सकते हो, ये लीची गोल्डफिश, हाँ, बहुत ही सुंदर है। लीची गोल्डफिश का क्वालिटी, हेल्थ बहुत ही सुंदर है, हाँ। मतलब एक भी गोल्डफिश जो है स्ट्रेस में नहीं है, एक भी गोल्डफिश का कोई भी डिजीज़ नहीं हुआ है, ठीक है। मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, लेकिन एक साथ जो है ये लीची गोल्डफिश को पकड़ने में मुश्किल हो रही है, इसीलिए मैं एक दो पकड़ के मैं आप सब लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। सो आप सब लोग देख सकते हो कितना सुंदर क्वालिटी है ये लीची गोल्डफिश का, ठीक है। सो इसको ज़्यादा हाथ में नहीं पकड़ूंगा, क्योंकि 2 दिन ही हुआ है मेरा पास आया है, ठीक है, फ़िश। सो जो फ़िश में लेके आया मार्केट से, उसका भी वीडियो मेरा पास है, ये चैनल पे है। सो आप सब लोग क्या करो, वो वीडियो भी आप सब लोग प्लीज़ विजिट करो, ठीक है। सो आज का वीडियो इतना ही। अगर इस वीडियो को अच्छा लगता है, थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, तो ये वीडियो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करो इस वीडियो पे, ठीक है। थैंक यू सो मच।